जय हिंद दोस्तों। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं बायोकॉप मिंट सिरप के बारे में। इसमें पाया जाता है स्टेटरीजीन, डेक्स्ट्रोमिटरफेन, फेनाइलफ्रीन पाया जाता है। बायोकॉप मिंट सिरप का उपयोग एलर्जी, सूखी खांसी, गले में खराश और सर्दी जुकाम, बहती नाक, छींकना, नाक बंद, आंखों से पानी आना के इलाज में दिया जाता है। इसकी कंपनी की बात करें तो जर्मन रेवेंडिज फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड का होता है। इसकी एमआरपी की बात करें तो 151 रुपये में मिल जाता है। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।